मास्टर क्या खिलाता है यहाँ पे आप? भल्ले पापड़ी चाट। भल्ले पापड़ी चाट। ये देखिए भले सेटअप दिखाओ भाई साहब। आम का चटनी। आम का चटनी। हाँ वाह भाई वाह। ये दही क्रीमी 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 दही कौन सी होती है ये बता दो एक बार। भल्ला ये दही कौन सी लगाते हो आप? मधुसूदन का। अच्छा मधुसूदन का। ये देखो भाई ये भल्ले बड़े बड़े। और पापड़ी को भी डिप किया जाता है इसमें। अच्छा तो अभी ये पैक कर रहे हो ये मतलब ऐसे देते हो क्या? स्वाद के लोग दीवाने हैं चांदनी चौक में। वाह भाई वाह। उसके बाद कचालू, उसके बाद आलू छोले, उसके बाद मसाला, ये घर का मसाला बनाते हैं सर, जीरा भीम भून के। उसके बाद पीली मिर्च, उसके बाद दही। ये आ गए क्रीमी क्रीमी दही। जी भैया। उसके बाद मीठी चटनी। तो भैया धोने वोने नहीं है क्या आपके पास जो आप स्टील के बर्तन में खिला रहे हो? ये बर्तन लोग स्वाद खट्टी चटनी है ना, ये लाला जी मंगाए खाने के लिए। अच्छा अच्छा दुकान पे जाएगा ये। हाँ ये होगी प्लेट तैयार जी। और तो दिखा और क्या क्या रखा हुआ है और क्या क्या रखा हुआ है यहाँ पे? कांजी वड़ा। ये देखो भाई कांजी वड़ा जी। बोल किस चीज के होते होंगे तो बता दो। एसिडिटी गैस सब दूर हो जाएगा खाने से इसको। अच्छा हाँ जी। और ये क्या रखा हुआ है यहाँ पे? ये कचालू दिल्ली छेका। दिल्ली छेका जी। और कहीं मिलेगा? ये कहीं नहीं मिलेगा, यही मिलेगा। अच्छा और आपको पहले खिलाता हूँ। क्या खिलाओगे ये आज? देखो भल्ले को डिप कर दिया। ठीक है। और पापड़ी को भी डिप किया जाता है। भाई पहले एक बात बताओ, तुमने भल्ला दही में डाला पापड़ी को इसमें डाला ऐसे क्यों भाई? ये स्वाद के दीवाने हो जाते हैं। अच्छा स्वाद के दीवाने जानते हैं और कोई नहीं जानता? नहीं। और उसके बाद आलू छोले। ओहो। उसके बाद मसाला का। अच्छा ये आ गया ये सीक्रेट मसाला है। और ये दही क्रीमी क्रीमी दही। हाँ। उसके बाद आम का चटनी। वाह भाई वाह। इसकी भाई ऐसी मौज में ऐसी तुम हंसमुख रहे तो यार ज्यादा हंस रहे भाई आप। जी भाई। ये देखो भाई ये होगा यहाँ पे प्लेट बन के तैयार। कांजी वड़े दिखा देता हूँ आपको भाई जी। इसको चार बोल। इसको भाई कर रहे जा रहे हैं भाई। खाने से गैस बीमारी सब दूर हो जाएगा आपको। गैस सब दूर हो जाएगा। भाई मैं तो वैसे पतला हूँ, मेरे को गैस ही नहीं है। अरे मैं तो खुद ही कम नहीं हो जाऊंगा। ठीक भाई ये देखो भाई ने यहाँ पे कांजी वड़े की प्लेट बना दी है। अब भाई फटाफट से इन दोनों को टेस्ट करते हैं, आपको टेस्ट बताए टेस्ट में कैसी है। ये बनाई हमने पहले भल्ले की बाइट। भाई ये भी भल्ले वाली टेस्ट करी है। भल्ले ने काफी यार सॉफ्ट है और पाप एकदम क्रंच हो रखी है। और भाई हरी चटनी के साथ और ऊपर से मसाले डाले हुए हैं भाई। ओवर टेस्ट काफी बढ़िया आ रहा है। और साथ में भाई भाई ने हमको लगा के दिए ये कांजी वड़ा। डायरेक्ट एक बाइट बनाई। कांजी वड़ा का टेस्ट काफी बढ़िया है भाई। कांजी वड़ा के अपने आप में बहुत सारे फायदे होते हैं जो कि भाई ने पहले बता दिए थे। लगाओ। मेरा नाम है रंजीत कुमार। और खड़े कहाँ पे? भागरत पैलेस। भागरत प्लेस में चांदनी चौक में। चांदनी चौक में जी भाई। कब से कब तक होते हो? ये 11 से 7। 11 7 तक जी।